हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सेहतमंद होंगे और खुशहाल होंगे। सर्दियाँ आ गई हैं, है ना। एक्चुअली यहाँ रूम में तो कुछ पता नहीं चलता, पर अभी मैं शावर लेने गई तो पानी ठंडा था। तो मुझे एक्चुअली बाल धोने थे ना, हेड वॉश करना था, इसके लिए मैंने गीज़र नहीं ऑन किया। बिकॉज़ बाल ठंडे पानी से ही धोने चाहिए, अदरवाइज़ फिर डैमेज हो जाते हैं। नहाने जाने से पहले भी मुझे ठंडी नहीं लग रही थी, और अब रूम में वापस आकर भी बिल्कुल ठंडी नहीं लग रही है। पर वहाँ जैसे ही ठंडा ठंडा पानी पड़ा ना, तो मेरा दिल भी चाहा कि गीज़र ऑन कर लूँ, बट देन फिर मैंने सोचा यार अब तो नहा ही लेते हैं। जब भी आप लोग बाल धोते हैं ना, तो बालों के लिए हमेशा या तो एकदम ही रूम टेम्परेचर टाइप का पानी गर्म कीजिए। जब बहुत ही ठंडा पानी आता है ना विंटर्स में, तो रूम टेम्परेचर टाइप का गर्म ठीक है। नहीं तो आप बर्दाश्त कर सकते हो, जैसे कि स्पेशली समर्स में बिल्कुल कोई ज़रूरत नहीं है कि आप गर्म पानी से अपने बालों को धोएं, क्योंकि गर्म पानी से नहाने से ना बॉडी के लिए तो अच्छा है, वो एकदम रिलैक्सिंग होता है, लेकिन बालों के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है। अभी मैं अपने लिए बनाऊंगी 1 कप ग्रीन टी और थोड़ा सा एडिट करूंगी। अच्छा, आप में से ना कुछ लोग मुझे पूछ रहे थे कि सानवी खुशी जिस टॉय से खेलते रहते हैं हमेशा, उसको क्या कहते हैं? उसको लीगो कहते हैं गाइस, लीगो, लेगो। तो ये कुछ ऐसे गेम्स में से एक है जो दुनिया भर के बच्चों का फेवरेट है। आप अमेज़ॉन पे अगर LEGO टाइप करेंगे ना, लीगो भी कहते हैं कुछ लोग, तो आपको मिल जाएगा। और बहुत अच्छा गेम है, इससे बच्चों के जो स्किल्स हैं वो अच्छे इम्प्रूव होते हैं। और जो थोड़ा सा एक्सपेंसिव होता है, बिकॉज़ नंबर ऑफ़ पीसेस पे डिपेंड करता है उसका कॉस्ट, लेकिन बच्चों के लिए है बहुत अच्छा। एक तरह से बिल्डिंग टॉयज़ होते हैं ना, उस तरह का होता है। ब्लॉक्स होते हैं उसमें बहुत सारे। सानवी खुशी को बेसिकली हम लोग अभी शादी में गए थे, आपको पता है, तो वहाँ पे बच्चे लोगों को बहुत सारे जो रिलेटिव्स हैं वो पैसे देते रहते हैं। तो सानवी खुशी को भी जितने पैसे मिले थे वो सब मैंने इकट्ठे करके उनको लीगो दिला दिया। उनके पास जितने भी टॉयज़ हैं वो ज़्यादातर उसी पैसे से मैंने ख़रीद के दिए हैं, जो उनको यहाँ वहाँ से मिले होते हैं या हम लोगों ने उन्हें दिए होते हैं, मतलब एज़ रिवॉर्ड। कभी कभी बच्चे बहुत अच्छा काम कर देते हैं, तो शर्मा जी और मैं उनको ऐसे रिवॉर्ड करते हैं, ये देते हैं, जिससे उनको थोड़ा सा आगे के लिए प्रोत्साहन मिले कि वो अच्छा काम करेंगे, तो दे विल बी रिवॉर्डेड। मुझे है ना आपके साथ एक चीज़ शेयर करनी है। आप लोग फैमिली हैं, मुझे आपके साथ शेयर करना चाहिए, क्योंकि मेरी खुशी में आप लोगों की भी खुशी है। आप लोग देखकर बहुत खुश हो जाएंगे। जस्ट अ मिनट। तो ये देखिए, ये है नेल्टास सर्टिफिकेट। एक सानवी का है और एक खुशी का है। ये जो एग्ज़ाम होते हैं ना, ये बेसिकली होते हैं इंग्लिश कॉम्पिटेंसी के लिए टेस्ट होती है, और सानवी खुशी के स्कूल में हर साल होते हैं। लास्ट ईयर भी, अगर आपको याद हो, मैंने आपके साथ शेयर किया था कि उन दोनों के 95% मार्क्स आए हैं। दोनों के सेम परसेंटेज थे। इस बार थोड़ा सा ऊपर नीचे है, मैं बताऊंगी नहीं किसका ऊपर है किसका नीचे है, क्योंकि फिर कुछ लोग आके कुछ भी बोल देंगे तो मुझे वो बात फिर अच्छी नहीं लगती है। मेरे लिए मेरे दोनों बच्चे बराबर हैं। आई एम सो वेरी हैप्पी। और दोनों के दोनों ने मोर देन 95% स्कोर किया है फिर से। दे आर एलिजिबल फॉर द नेक्स्ट राउंड। तो आई थॉट आपको अच्छा लगेगा ये जान के, दैट्स वाई आई शेयर दिस हैप्पीनेस विद यू। अच्छा, मुझसे है ना बहुत सारे लोग पूछते हैं कि आप अपने बच्चों को कैसे पढ़ाती हो, आप अपने बच्चों को कैसे इतना डिसिप्लिन में रहना सिखाते हो। देखिएगा, इस बच्चे ना वो सीखते हैं जो वो देखते हैं। आप घर में जिस तरह से बिहेव करेंगे बाकी लोगों के साथ, तो बच्चे समहाउ उस चीज़ को चाहते ना चाहते भी ग्रहण कर लेते हैं। और दूसरी बात, एक बहुत बड़ा आज मैं आपको है ना, आप कह सकते हो एक मैजिक ट्रिक बताने वाली हूँ कि आपके बच्चे चाहे कितने भी छोटे हो या कितने भी बड़े हों, उन्हें दिन में वक्त निकाला कीजिए कम से कम 10 मिनट का, कि आप उन्हें हग करके बैठें। मैं ऐसा नहीं बोल रही हूँ कि बस गले लगा लीजिए और बैठे रहिए और 10 मिनट देखते रहिए। ऐसा नहीं, दिन में किसी भी चीज़ के ऊपर आप उन्हें अप्रिशिएट करने के लिए हग कर सकते हो। आप उन्हें गोदी में लेके बिठा के
अगर आपके बच्चे आपके हाथ से खाना खाते हैं तो गोदी में बिठा के खाना खिला लीजिए, या तो आप उन्हें कहानी सुना लीजिए। और एक बात और मैं बताना चाहूँगी, कुछ मैंने कई बार अपने वीडियोस में बताया है कि अपने बच्चों को मैं खुद ही पढ़ाती हूँ, तो बहुत सारी मॉमीज़ को ऐसा रिग्रेट होता है कि मैं अपने बच्चों को पढ़ा नहीं सकती। देखिए मॉमीज़, आपको किसी भी चीज़ के लिए दुखी होने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहे कितने भी ज़्यादा पढ़े लिखे हैं या कम पढ़े लिखे हैं, फिर भी आप अपने बच्चे की फ़र्स्ट टीचर हैं। जितना कुछ आप आपके बच्चे को सिखा सकते हो, बाकी दुनिया का कोई इंस्टीट्यूशन से नहीं सिखा सकता है। तो आप चाहे कितना भी ज़्यादा पढ़े हैं या कम पढ़े हैं, इसको साइड रखिए, तो भी बहुत कुछ ऐसा है जो आप आपके बच्चों को सिखा सकते हो। सोशल लेवल पे, मॉरल लेवल पे अपने बच्चों से ना टॉकिंग टर्म्स पे रहिए, किसी ना किसी मुद्दे पे बात किया कीजिए। आपको अच्छा लगेगा ये जानकर कि आपके बच्चे कितनी तेज़ी से बड़े हो रहे हैं, उनकी सोच कितनी तेज़ी से बड़ी हो रही है। मैं मेरे बच्चों के साथ बहुत बातें करती हूँ, वो मेरे बेस्ट फ्रेंड्स हैं। इतना अच्छा फ्रेंड मेरा दुनिया में कोई भी नहीं है जितना सानवी खुशी हैं। शर्मा जी हैं मेरे फ्रेंड्स, पर वो एक अलग लेवल पे है, बिकॉज़ वो बड़े हैं, मैच्योर हैं। और बाकी जो मस्ती वगैरह जो होती है ना, वो मेरे दोस्त सानवी खुशी ही हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम वो लोग मेरे साथ खूब मजाक मस्ती भी करते हैं। इनफैक्ट अभी कल की ही बात है, कुछ मंगाया था हम लोगों ने, तो उसमें थर्माकोल पीसेस थे। आपको मालूम है वो थर्माकोल सफ़ेद सफ़ेद होता है और वो पूरा छोटे छोटे बॉल से बना होता है। खुशी ने वो सारे थर्माकोल जितने उससे हो सके बॉल मेरे सर पे सजा दिए। मम्मा स्नो गिर रही है आपके सर पे। अब इस बात पे मैं उसे डांट भी सकती थी, एक चपेट भी लगा सकती थी, बट आई चोज़ टू लैफ विद हर। 1 मिनट उसके साथ खुश हो जाने से वो भी खुश हो गई और मैं भी खुश हो गई। तो बच्चों को ना बिला वजह डांटा मत कीजिए, ये भी बच्चों पे बहुत बुरा असर डालता है। और एक और ज़रूरी बात मैं आपको बताना चाहूँगी कि आप चाहे कितने भी फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग हैं या वीक हैं, आपके बच्चों पे कभी ज़ाहिर मत होने दीजिए कि आपकी फ़ाइनेंशियल हालत क्या है। बच्चों पे इस चीज़ का बहुत बुरा असर पड़ता है। अगर उन्हें ये पता चलता है कि हमारे पेरेंट्स बहुत मज़बूत हैं, वो जो चाहे ख़रीद सकते हैं, वो भी उनकी ग्रोथ के लिए अच्छा नहीं है, समवेयर उनकी ग्रोथ को वो हैम्पर करता है। बच्चों में एक अजीब सा ईगो और एटीट्यूड जैसा आ जाता है, विच इज़ नॉट गुड। और अगर बच्चों को ये पता चलता है कि यार हम लोग गरीब हैं, मेरे पेरेंट्स ये सब अफोर्ड नहीं कर सकते, तो भी समवेयर वो अंदर से थोड़े से ना कमज़ोर हो जाते हैं। तो आज से अगर आप मम्मी हैं तो आप अपने बच्चे को दिन में 10 मिनट हग करके बैठेंगे, ठीक है? किसी ना किसी मुद्दे पे उनसे बात ज़रूर कीजिए। गोदी में लेके बैठ जाइए और पूछिए स्कूल में क्या हुआ, या आज शाम को बेटा तुम्हारे लिए क्या बनाऊं, या अगर आप फर्स्ट आओगे तो आप क्या चाहते हो कि मैं आपको क्या ख़रीद के दूं, आपके बर्थडे पे क्या ख़रीद के दूं। बच्चों को ये सब बहुत पसंद आता है। और अगर आप बच्चे हैं, आपकी अभी तक शादी नहीं हुई है, क्योंकि मेरे बहुत सारे व्यूवर्स ऐसे हैं जो अनमैरिड गर्ल्स हैं जो कॉलेज जाती हैं, तो अपनी मम्मी को 10 मिनट हग करके बैठिए। आप फील करेंगे एक अलग तरह का बॉन्ड आप लोग के बीच में, क्योंकि स्पर्श की भाषा जो होती है ना, टच की जो लैंग्वेज है, वो हर कोई समझता है। इतना छोटा सा बच्चा भी कैसे अपनी माँ की गोद में आके चुप हो जाता है, क्योंकि जैसा मैंने बताया, टच की एक भाषा होती है, हर बॉडी की एक सुगंध होती है, तो वो हमारे इमोशंस को एलिवेट करता है। तो बेज़ुबान जानवर जो होते हैं वो भी टच की भाषा समझते हैं। तो आज से आपको जिस बंदे से भी अपने रिश्ते मधुर करने हैं, चाहे वो आपकी वाइफ है, आपके हस्बैंड हैं, आपके बच्चे हैं, आपके पेरेंट्स हैं, भाई बहन हैं, थोड़ा सा वक्त निकालिए और उन्हें हग कीजिए, कडल कीजिए, उनकी बातों को ध्यानपूर्वक सुनिए। मुझे ऐसा लगता है कि ये प्रैक्टिस फॉलो करने से थोड़े ही वक्त में आपको काफ़ी फ़र्क देखने को मिलेगा आपके रिश्तों में, क्योंकि मेरे लिए ये चीज़ें काम करती हैं। मैंने बहुत सालों से ये सब प्रैक्टिस किया है एंड ये मेरा जांचा परखा नुस्खा है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। यही थोड़ा बहुत टाइम होता है जब मैं बिल्कुल अपने लिए टाइम निकालती हूँ। मैं अपनी ग्रीन टी इंजॉय करूँगी, थोड़ा सा जितना मुझसे होगा एडिट करूँगी, फिर जाके मैं बाकी काम करूँगी। कभी कभी अपने साथ है ना टाइम स्पेंड करना चाहिए। आपको आपके बहुत सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे अपनी कंपनी में। और इसके बाद सारा दिन मैं कुछ भी शूट नहीं कर पाई। शर्मा जी की तबीयत अच्छी नहीं थी और वो घर पर ही थे,
तो दिन में डॉक्टर से अपॉइंटमेंट लिया और शाम का अपॉइंटमेंट मिला था हमें। तो बेसिकली 2 डॉक्टर के पास जाना था। एक तो शर्मा जी को जो थोड़ा सा कोल्ड कफ हो गया है, उसकी वजह से थोड़ा फीवर था, वो वाले डॉक्टर के पास, जनरल फिजिशियन। और दूसरा उनके शोल्डर का थोड़ा इशू चल रहा है, तो उस डॉक्टर के पास भी हम लोग गए थे। तो बेसिकली शाम में 2 डॉक्टर विज़िट थी और सारी शाम वहीं निकल गई। और आज सुबह के बाद मैंने अब कैमरा उठाया है। बेसिकली शर्मा जी की तबीयत अच्छी नहीं थी, तो हम लोग डॉक्टर के पास भी गए थे। ऐसे तो उन्होंने आज डे ऑफ लिया है क्योंकि उनको थोड़ा सा कॉफ़, कोल्ड और फीवर जैसा प्रॉब्लम है, लेकिन हम लोग गए थे उनके ऑर्थोपीडिक के पास भी। क्योंकि अगर आप मेरे व्लॉग थोड़े वक्त से फॉलो कर रहे हो तो मैंने काफ़ी पहले आप लोगों के साथ शेयर किया था कि शर्मा जी का जो लेफ़्ट शोल्डर है, इसमें बैनकार्ट लीजन है। मतलब सिंपल शब्दों में मैं अगर आपको बोलूं कि जो शोल्डर होता है ना, इसका एक इस तरह कप जैसा होता है जिसके ऊपर हमारी आर्म इस तरह बॉल जैसे फिट होती है। तो शर्मा जी का ये जो सॉकेट है ना, ये लूज़ हो गया है, तो उनके ये आर्म कभी भी डिसलोकेट हो जाती है। तो इसके लिए जो डॉक्टर है उन्होंने सर्जरी सजेस्ट की थी। तो उन्होंने काफ़ी पहले से डिसाइड किया हुआ था, मतलब मेरे हस्बैंड ने पहले से ही डिसाइड किया हुआ था कि दिसंबर में हम लोग जो है इसकी सर्जरी वगैरह देख लेंगे। लेकिन बिफ़ोर हम लोग सर्जरी के लिए आगे बढ़ें, वी थॉट कि एक सेकेंड ओपिनियन ले लेना चाहिए। तो बस इसलिए हम लोग डॉक्टर के पास गए थे। उनकी रेगुलर कोल्ड कॉफ़ की मेडिसिन भी लेकर आए हैं, प्लस उनके जो ऑर्थोपीडिक है वहाँ पे भी गए थे। तो उसने यही कहा है कि MRI आपको कराना पड़ेगा और उसके बाद फिर सर्जरी करानी होगी। तो देखते हैं, शायद दिसंबर में शर्मा जी छुट्टियां लेंगे ऑफिस से, क्योंकि उन्होंने कंप्लीट रेस्ट बोला है 4 वीक्स के लिए। ऐसे तो 3 मंथ के लिए आराम करने उन्होंने बोला है। ये जो सॉकेट है जिसे रिपेयर किया जाएगा, उसको 3 मंथ तक ड्राइविंग या ये वो कामों से प्रेशराइज़ नहीं करना है। पर 1 महीने का आराम मतलब बेसिक है। 1 महीने यानी कि 4 वीक हो जाएगा, तो उसके बाद थोड़े थोड़े काम किए जा सकते हैं। बट इसको ठीक होने के लिए 3 मंथ लगेंगे। और अभी शर्मा जी IT में है, तो 3 महीने की छुट्टी मिलना तो बहुत मुश्किल है। अभी देखते हैं कि वो क्या करेंगे इस बारे में। ही विल टॉक टू हिज TL ऑब्वियसली अबाउट दिस, एंड देन मैं आपको अपडेट करूँगी कि क्या होता है। आज तो सारा दिन ऐसे ही निकल गया। बस मैं अभी चाय बनाऊंगी, बाहर ठंड लगती है इसलिए शॉल लेकर गई थी, तो अभी चाय बनाऊंगी। और शर्मा जी का ये थोड़ा ठीक नहीं है ना, थ्रोट एंड ऑल, तो उनके लिए एक कह सकते हैं आप होम रेमेडी जैसी मैं बनाने वाली हूँ। और वो आपके लिए भी है, आपको भी थोड़ी सर्दी खांसी होती है तो आप वो तुरंत बना के पीजिए। रेसिपी जब मैं बनाऊँगी तब आपके साथ शेयर करूँगी। तो मैं बनाने लगी हूँ बेसन का शीरा, और इसके लिए मुझे थोड़े बादाम चाहिए होंगे। और मुझे काफ़ी कमेंट्स आते हैं कि आप बादाम कैसे चॉप करते हो। देखिए, बादाम अच्छे से चॉप करने के ना 2 तरीके हैं। या तो आप इसे 30 सेकंड के लिए माइक्रोवेव कर लीजिए, है ना, तो ये थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे, तब आप इसे आसानी से चॉप कर सकते हो। या तो फिर आप इसे फ्रिज में रखिए, तो भी ये ईजिली चॉप हो जाते हैं। अब इसको आप या तो इस तरह से ये देख सकते हैं आप, बादाम को खड़ा करके उसमें स्लाइसेस करते जाइए तो इस तरह के पीसेस बन जाएंगे। क्योंकि मैं बादाम को फ्रिज में स्टोर करती हूँ, इसलिए इन्हें काटना थोड़ा आसान रहता है मेरे लिए। या फिर आप बादाम को इस तरह लिटा के यहाँ से, ध्यान रखिए कि नीचे से भी सपोर्ट देना है और अंगूठे से ना ऊपर से भी सपोर्ट दीजिए, और फिर नाइफ चलाइए। ये देखिए, इस तरह के स्लाइसेस आप काट सकते हैं।
तो ऐसे बेसिकली गार्निश आप करते हो ना तो इसके लिए बहुत अच्छे रहते हैं। और ये आप खीर, और जैसे कि मैं अभी जो बना रही हूँ ना शीरा, तो उसके अंदर अगर आपको डालना है तो इस तरह के अच्छे रहते हैं। तो मैं थोड़े से इस तरह से काट ले रही हूँ और थोड़े से इस तरह से काट लूँगी। और इसमें आप चाहें तो पिस्ता और काजू और किशमिश वगैरह डाल सकते हो, जो भी आपको पसंद आता हो। बट बेसिकली शीरा में बादाम डाला जाता है क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है और क्योंकि ये ज़ुकाम के लिए है, तो बादाम इज़ बेस्ट। बस और ज़्यादा मैं नहीं काटूंगी, इतना काफ़ी है। मैं सिर्फ शर्मा जी के लिए बना रही हूँ क्योंकि ये काफ़ी गर्म होता है तासीर में। बेसन का शीरा जितना ज़्यादा हमारे लिए हेल्दी है उतना ही आसान भी है। बहुत सिंपल से इसके रेशो है, जितना बेसन उतना चीनी उतना घी। ओके, तो यहाँ पे मैंने रफली 2 चम्मच घी लिया है। घी क्योंकि मेल्टेड था इसलिए आपको लगा कि मैंने 3 चम्मच डाला है, बेसिकली इट वाज 2.5 चम्मच। और इसमें डाला है 2 चम्मच मैंने बेसन का, और इसको भूनना है स्लो आंच पे। ये ज़रूरी ट्रिक है आपके लिए, बेसन को भूनिएगा स्लो आंच पे ही, एकदम से ब्राउन नहीं होना चाहिए। अच्छे से 5-7 मिनट इसे भूनिए, 10 मिनट भी लग सकते हैं। कलर चेंज करना नहीं है हमको, इसको प्रॉपर्ली पकाना है। एक बार बेसन आपका भून जाएगा तो जो आपने बादाम काटे हैं ना वो बेसन में ही डाल दीजिए और फिर इन दोनों को मिलाकर भूनिए। मेक श्योर कि कलर बहुत ज़्यादा चेंज ना हो इसका, पर बेसन बहुत अच्छी तरह से भुन जाना चाहिए। और इसके बाद जैसे कि 2 चम्मच बेसन के लिए 2 चम्मच घी, 2 चम्मच चीनी, तो 2 ही कप दूध लगता है। एकदम आसान सा प्रोपोर्शन है इसका, आप याद रख सकते हैं इजीली। और जब भी आपको या आपके घर में किसी को भी ज़ुकाम के लक्षण नज़र आए तुरंत बना के पीजिए, ये बहुत हेल्दी है, बहुत टेस्टी भी है। तो दूध डाल के मैंने थोड़ा इसको पकाया है और इसके बाद इसमें डाल दिया है चीनी, और इसके बाद मुझे इसे एक उबाल लाना है। देखिए इसमें बेसन है तो आप इसे जितना पकाते जाओगे उतना गाढ़ा होता जाएगा। तो मेक श्योर एक उबाल आने के बाद आप इसे बंद ही कर लें, मतलब गैस बंद कर लें। थोड़ा सा फ्लेवर को एनहांस करने के लिए मैंने यहाँ पे इलायची का पाउडर डाला है। ये खाने में ना बहुत ज़्यादा ऐसा लगता है जैसे बेसन का हलवा, बट ये शीरा है, बहुत ज़्यादा गुणकारी है। इसमें आप चाहें तो थोड़ी सी सौंठ डाल सकते हैं, यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर। और वाइट पेपर पाउडर आपको मिल जाए तो उससे बेहतर तो और क्या है, पर मेरे पास वाइट पेपर पाउडर नहीं था इसलिए मैंने थोड़ा सा लास्ट में इसमें ब्लैक पेपर पाउडर डाला है। और पकाते पकाते ये फिर से गाढ़ा हो गया इसलिए मैंने ज़रा सा दूध और डाला है। आपको जब भी लगे कि ये गाढ़ा हो रहा है आप थोड़ा दूध मिला सकते हैं, क्योंकि बेसिकली ये सूप जैसा होना चाहिए, चम्मच से आप इसे पी पाएँ, खाने लायक जैसा नहीं होना चाहिए। जितना पतला रहेगा उतना ही अच्छा है। तो ये मैंने थोड़ी सी काली मिर्च डाली है और बस थोड़ा सा मैं इसे पकाऊंगी, लगभग 1 मिनट और बस ये डन हो गया है। गैस बंद करके मैं इसे सर्व करूँगी। और घर में जब कोई भी इंसान बीमार होता है तो किसी भी काम में दिल नहीं लगता है, तो आज ऐसा ही ये दिन मेरा भी था, कुछ भी करने में मन नहीं लग रहा था। इसके बाद भी मैंने बिल्कुल कुछ भी कैप्चर नहीं किया। आपको आज का व्लॉग थोड़ा अधूरा सा लग सकता है, उसके लिए हम एक्सट्रीमली सॉरी, लेकिन कभी कभी हालात ऐसे होते हैं, क्या कर सकते हैं। तो बस फाइनली मैंने जो बेसन का शीरा है ये सर्व कर दिया है। इसे ज़रा सा गार्निश किया है मैंने जो बादाम काटे थे उसके साथ, और ये दूंगी मैं अभी शर्मा जी को। तो बस यहीं तक की थी मेरी आज की वीडियो। थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइस, टेक केयर, बाय बाय।